your first reaction to this heartbreak? And is there any cause at all, Saina? You're such an experienced player yourself, for us to not lose hope at the moment. You know, I definitely was cheering for her for last 2-3 days. And I think it's more than me. I can understand how Vinesh must be feeling, because it's the final of such a big event. And every player's trained for this, like, you know, 4 years is such a huge time. And suddenly, like, this happens. I can understand kitna dukh hota hoga, kitna wo takleef mein hongi. But short medal tha hamara, gold. I definitely felt ki gold hi aa sakta tha, kyunki itne acche form mein hai wo. I can only say that ki I'm sure ki every day check hota hoga weight. Kuch upar niche ho gaya hoga aaj, and itna bada medal matlab unke haath se chala gaya. To matlab words to nahi hai, as an athlete, you know, you can't express how she must be feeling. But I can only cheer her up, क्योंकि हमेशा उन्होंने fight करी है, वापस आई हैं वो. Last 2 Olympics में भी बहुत उनकी difficult हार रही है, और इस बार इतना अच्छा कर रही थी, तो ये भी बहुत difficult होगा digest करना. But एक वो fighter है, और I definitely feel वो fight करेंगी फिर से, and next time she'll make sure कि medal हमें जरूर आए. Rika has a question for you as well, Saina. Rika? जी. Saina, I couldn't really hear what you're saying. Well, we are here in Paris covering the games. Now, you are a games veteran. Tell us a little bit about what happens now. And is there any chance, absolutely any chance, for India to appeal and win an appeal? And, you know, number one, that. And number two, Vinesh Fogart in her gold medal match today. What is, how does really an athlete react to such a situation now? What kind of mentality she would be having going into that fight? You know, first thing is, she's an experienced athlete. You know, she's played so many Olympics. Unko actually pata hai kya sahi hai, kya galat hai. Because mujhe wrestling ka utna detail nahi malum hai. And I don't know ke kabhi kuch appeal hua ho, kabhi kisi sport mein, aur wo appeal ka kuch matlab kuch nikla ho, uska kuch matlab kuch result nikla ho. लेकिन आई कैन ओनली से शी इज एन एक्सपीरियंस्ड एथलीट, शी नोज द रूल्स. कुछ ऊपर नीचे हुआ हो तो आई डोंट नो क्या ऐसा उनसे मिस्टेक हुआ है, दैट टू ऑन द फाइनल्स डे. बट वी आर ऑल, मतलब हम हर एक टूर्नामेंट में मिलते थे, हम ओलंपिक्स में, कॉमनवेल्थ गेम्स में. आई हैव ऑलवेज सीन हर वर्किंग वेरी हार्ड, शी गिव्स हर 100%, और इतनी मेहनती हैं वो. कभी मतलब एक बार गलती ऐसी इतनी बड़ी पोजिशन पे, आई थिंक काफी कोई एथलीट का होता नहीं है. बट कैसे ये हुआ है इज ए क्वेश्चन मार्क, क्योंकि उनकी बहुत बड़ी टीम है, इतने सारे कोचेज मतलब उनके साथ है, फिजियोज हैं, ट्रेनर्स हैं. तो आई कैन ओनली से दैट कि उनको बहुत बुरा लग रहा होगा. आई अंडरस्टैंड, बहुत तकलीफ हो रही होगी. दिस इज वॉट यू नो एज एन एथलीट यू मस्ट बी फीलिंग, अपने कोच से डिस्कस कर रहे होंगे. एंड इफ देर इज एनी चांस, एंड अगर उनको मौका मिलता है तो अपील शायद वो फिर से ट्राई कर सकती हैं. लेकिन मुझे उनके रूल्स एंड रेगुलेशन रेसलिंग के नहीं मालूम है कि क्या है एग्जैक्टली. वो आपको शायद कोई रेसलर ही बता सकते हैं. लेकिन हमें अच्छा लगता अगर मेडल, क्योंकि हम तो सोच रहे थे या गोल्ड या सिल्वर तो डेफिनेटली है ही है. अगर आज कुछ ऐसा हुआ है जो एक रेसलर ही बता सकता है आपको. लेकिन एज एन एथलीट मुझे बहुत बुरा लगा कि इतना बड़ा मेडल हमारे हाथ से मिस हो गया है. As an athlete yourself, मैं आपसे ये भी पूछना चाहूंगी, you know, how difficult is it? Vinesh was also competing in a lower weight category. You know, like Rika has been explaining to our viewers, it's very difficult to be, it's personally and physically very, very difficult for any athlete to lose this kind of weight, to compete in a lower category. You know, what are some of the trials and tribulations as a woman athlete that you have to go through, you know, in order to make sure that you can meet these requirements? I can only say that as an athlete, wo aise to nahi hai ki first Olympics khel rahi hai. It's a third Olympics. I definitely feel as an athlete, unko pata to hoga rules and regulations kya hai. तो कुछ मिस्टेक हुई होगी, तो आई डोंट नो कैसे हुई है वो. बिकॉज इन सच अ बिग स्टेज, मतलब और किसी रेसलर के बारे में तो आई हैव नॉट हर्ड एनी सच न्यूज के वेट ऊपर हो गया है तो वो नहीं खेले हो, या तो पहले कुछ हो गया हो जिसकी मुझे नॉलेज नहीं हो. लेकिन दिस टाइम आई जस्ट फील दैट शी इज अ वेरी एक्सपीरियंस्ड एथलीट, तो उनसे ऐसी मिस्टेक हुई है. तो आई थिंक कहीं ना कहीं उनकी भी मिस्टेक है ये, विनेश की भी. उनको थोड़ा ब्लेम तो लेना ही पड़ेगा, क्योंकि इतने बड़े मैच से पहले ऐसी मिस्टेक आई थिंक इज नॉट राइट. अगर वो मेल है, फीमेल है, वो इधर वो मैटर नहीं करता है. शी इज अ चैंपियन, इतने बार जीती हुई है वो, एशियन गेम्स चैंपियन है, कॉमनवेल्थ गेम्स चैंपियन है.
ओलंपिक्स में भी चैंपियन बनने वाली थी, तो आई जस्ट फील समवेयर विनेश की भी थोड़ी मिस्टेक होगी यहाँ पे, क्योंकि इतने बड़े मैच से पहले एनी प्लेयर विल डेफिनेटली बी अलर्ट कि वो अपने वेट में रहें, ऊपर नीचे ना हो. अब ये कैसे हुआ है कि थोड़ा उनसे मिस्टेक हो गई है, इज डेफिनेटली वही बता सकती हैं आपको, या उनके जो कोच हैं या ट्रेनर्स हैं या फिजियोज हैं, दे कैन गिव यू बेटर आंसर. बट हमें तो बहुत बुरा लगा कि हमारा एक मेडल जो बिल्कुल श्योर था वो मिस हो गया है आज. एंड आई कैन ओनली विश ऑल द बेस्ट टू हर, क्योंकि वो हमेशा जीत के लाई हैं, आगे भी वो जरूर ट्राई करेंगी, एंड शी इज अ वेरी हार्ड वर्किंग गर्ल. एंड यू नो सेना, आपने बहुत एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली, दैट देयर इज अ होल टीम. So, you know, yes. if this is a failure yes. at some account, Rika, if you also want to weigh in here, this is a team that works with athletes, right? So, you have yes, physios, yes. you have coaches, you presumably have dietitians, etc., who are advising you on a daily basis. You know, kis tarike ki team support milti hai athlete ko in order to be able to compete in these very high pressure, high stress competitions? I mean, this is the Olympics we're talking about. It doesn't get bigger than that, Sena. After winning, you can see her coach's reaction. वो almost tears में थे, क्योंकि last two times उनको injury भी बहुत हुई हैं, दो ACL surgeries हुई हैं. I can understand as a badminton player, हमारे इतने ACL होते हैं, तो कितना तकलीफ से निकल के आई हैं वो. तो I can only say that कि जो उनके जो coaches हैं, उनके जो trainers हैं, I think उनसे अब जो जवाब होना चाहिए, उनकी तरफ से आना चाहिए, क्योंकि हम as an athlete यही बोल सकते हैं, हमें बहुत बड़ा झटका लगा है ये. क्योंकि जब आप इतने बड़े कंपटीशन में जाते हैं, ओलंपिक्स है वो, तो आप पूरी तरह तैयार रहते हैं. एंड ऐसी मिस्टेक, तो आई कैन ओनली से कि थोड़ी सी ये बहुत ही ऐसी मिस्टेक है जो होनी नहीं चाहिए, यू नो. और मैं ऐसे स्टेज पे बोलना भी नहीं चाहती इस बारे में, क्योंकि ये बहुत बड़ी प्लेयर है, इतने बार खेल चुकी है, तो कुछ बाई मिस्टेक हुआ होगा. अब हमें उसका तो आंसर नहीं मालूम है, बट आई डेफिनेटली फील बैड, क्योंकि उनके कोच इतने खुश थे, इतने उनके जो आंसू आ रहे थे, हमें भी आंसू आ गए थे कि थर्ड ट्राई में उन्होंने मेडल हमारे लिए श्योर कर दिया था, और वो आज वो फिर से उनके हाथ से मिस हो गया है. तो हमें तो उस चीज की बहुत, मतलब हमें बहुत बुरा लग रहा है. बट आई थिंक आई एम श्योर विनेश एंड दी कोचेस कैन गिव यू बेटर आंसर्स कि कहां उनसे मिस्टेक हुई है इसके लिए.